Hey everyone, welcome back to the channel guys. You're watching Superbikes Classifieds. This is your host Vivek Suri. और guys अगर आपने मेरे को अभी तक Instagram पे फॉलो नहीं करा है तो ये जो ऊपर Instagram का ऑप्शन आ रहा है इसको आप क्लिक कर सकते हैं। इसको नहीं क्लिक करना, बेसिकली आप इस नाम से मुझे Instagram पे सर्च कर सकते हैं एंड देन हमें आसानी रहेगी एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करने में। सो गाइज आज की जो वीडियो है वो आपको समझ आ गई होगी किस बारे में। बेसिकली आपने थंबनेल देखा होगा और अगर आपने टाइटल पढ़ा होगा तो आज की जो हमारी वीडियो है दैट इज़ अबाउट महिंद्रा TUV 300 के बारे में है। क्या है इसमें खास, इस गाड़ी को थोड़ा सा स्ट्रेच कर दिया गया है, अब इसको 9 सीटर बना दिया गया है। सो क्या क्या इस गाड़ी के फीचर्स हैं, क्या आपको इस गाड़ी के अंदर मिलता है, सो उसके लिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर मैं इस गाड़ी की बात करूंगा तो इस गाड़ी को पहले से जो है स्ट्रेच कर दिया है बेसिकली, क्योंकि पहले जो थी वो ऑलमोस्ट 4 मीटर से कम की गाड़ी आती थी, बट अब जो है इसको बड़ा कर दिया है, 9 सीटर बेसिकली बना दिया गया है। और इसके अंदर जो आपको इंजन मिलता है वो मिलता है सेम स्कॉर्पियो का इंजन जो कि है 2.2 लीटर एमहॉक इंजन, बट जो पावर है इसकी वो कम कर दी गई है स्कॉर्पियो के इंजन से, जो कि पहले स्कॉर्पियो आपको देता था बेसिकली 140 bhp एंड 320 Nm का टॉर्क देता था, बट ये जो गाड़ी है आपको स्ट्रेच वर्जन TUV 300 का वो आपको देता है 120 bhp एंड 320 Nm का टॉर्क। माइक्रो हाइब्रिड ही इंजन है गाइज, सेम वही इंजन है। अगर मैं और फीचर्स की बात करूं तो इसमें आपको 16 इंच के अलॉय व्हील्स मिलते हैं, इसमें आपको फॉक्स लेदर अपॉस्ट्री मिलती है, इसमें आपको 7 इंच टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है नेविगेशन सिस्टम के साथ। अगर इसमें आपको रिवर्स का कैमरा मिलता है, इसमें आपको 6 स्पीकर ऑडियो सिस्टम मिलता है, फ्रंट सेफ्टी 9 सीटर के डुअल एयरबैग, एंटी लॉक ब्रेक्स मिलते हैं। अगर मैं इसकी लेंथ साइज़ की बात करूं बेसिकली तो आपका जो साइज़ है वो अब कर दिया है 4400 mm का, विड्थ जो है वो कर दी गई है 1835 mm की, और हाइट जो है वो कर दी गई है 1812 mm की। इसमें आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो एंड फ़ोन कंट्रोल्स मिलते हैं, रेयर डिफॉगर मिलता है वॉश एंड वाइप के साथ, ड्राइवर सीट हाइट एडजस्टर मिलता है, आर्म रेस्ट फॉर फ्रंट रो मिलता है, कन्वीनियंस स्टोरेज ट्रे मिलती है ड्राइवर सीट के नीचे। म्यूजिक सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपको 17.8 सेंटीमीटर का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलता है GPS नेविगेशन के साथ, जिसमें आपको 4 स्पीकर मिलते हैं, 2 ट्वीटर मिलते हैं, ब्लूटूथ के साथ कनेक्टिविटी है आपकी, इको मोड, माइक्रो हाइब्रिड टेक्नोलॉजी है, ब्रेक एनर्जी रीजनरेशन टेक्नोलॉजी है इसके अंदर। मतलब आप इस गाड़ी को जो है वो एक फुल मतलब पैक्ड कहते हैं ना कि यार फुल पैकेज के साथ आपको एक गाड़ी मिल रही है। सो गाइज ये जो गाड़ी है ये देखने में भी सुंदर है, क्योंकि पहले वाली जो गाड़ी है उसके पीछे ऐसे लगता था कि ये किसी का पिछवाड़ा है और इस पे किसी ने लात मार दी है, तो गाड़ी का जो पिछवाड़ा है वो ऐसे करके टेढ़े एंगल में हो गया, सो नीचे से दब गया। सो अब क्या हुआ है, गाड़ी को इन्होंने बड़ा कर दिया है जो देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रही है। मुझे तो गाड़ी देखने में काफ़ी सुंदर लगी, आप लोगों को कैसी लगी गाइज? नीचे कमेंट सेक्शन खुला है, आप उस कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आई होप कि मेरी ये जो वीडियो है वो आपके किसी काम आई हो गाइज। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो गाइज, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। अगर आप चैनल पे नए आ रहे हैं तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी जो न्यूज़ हैं वो मैं देता रहता हूँ हर रोज़। बेसिकली मेरा काम ही आप लोगों को न्यूज़ देना है, नई से नई जो भी न्यूज़ आएगी वो मैं आप लोगों को दूंगा। सो गाइज इट्स बाय बाय फ्रॉम माय साइड। आई होप यू हैड अ ग्रेट टाइम वाचिंग दिस वीडियो। दुनिया को खुशी देगा इस, अपने आप आपको भी खुशी मिलेगी। टेक केयर, गॉड ब्लेस, कीप स्माइलिंग, बाय।